आज हम इंटेल कोर i7 में पीसी बिल्ड करने वाले हैं जिसमें आप प्रोफेशनल लेवल तक का काम इजीली कर सकते हैं। इस पीसी में हम इंटेल कोर i7 की थर्ड जनरेशन की प्रोसेसर इस्तेमाल कर रहे हैं जिसमें आपको 4 कोर और 8 थ्रेड्स देखने को मिल जाता है। इसके साथ ही हम इस पीसी में Zebronics ब्रांड का H61 मदरबोर्ड इस्तेमाल कर रहे हैं जिसमें आपको NVMe M.2 का स्लॉट देखने को मिलता है। 16GB का रैम इस्तेमाल कर रहे हैं, 88GB का 2 रैम स्टिक है डुअल चैनल में, 256GB की NVMe SSD इस्तेमाल कर रहे हैं। इन सभी कंपोनेंट्स को पावर सप्लाई देने के लिए हम इस पीसी में एंट वैल्यू ब्रांड का Eco 500 SMPS इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि 500 वाटेज का SMPS है। इस पीसी में हम जो कैबिनेट इस्तेमाल कर रहे हैं वो Zebronics ब्रांड का कैबिनेट है जिसका मॉडल है Zeb Black। बात करूं इस पीसी बिल्ड की प्राइसिंग की तो 17,000 में ये पीसी बिल्ड होने वाला है।